कभी कभी मिसअंडरस्टैंडिंग होने पर भी साफ़ सुथरे फ़ोन बिल्कुल डेड हो जाते हैं। जैसे कि ये वाला फ़ोन आया था रेडमी 8A। कस्टमर दो तीन जगह मार्केट में दिखा के आया था। मार्केट में बोला था, किसी ने बोला बैटरी ख़राब है, किसी ने बोला CPU रिबोल होगा, बोर्ड की दिक्कत है, किसी ने बोला सॉफ्टवेयर की दिक्कत है। दिक्कत इसमें ऐसी कुछ भी नहीं थी, सिर्फ ऑन ऑफ वॉल्यूम वाला फ्लैक्स चेंज होना था। वॉल्यूम वाला फ्लैक्स चेंज करते ही इसका प्रॉपर समाधान होना था, बिल्कुल ठीक हो जाता। ये कस्टमर हमारे पास आए थे, चेक किया, ऑन ऑफ वॉल्यूम वाला फ्लैक्स ही ख़राब था। ऑन ऑफ वॉल्यूम फ्लैक्स हमने डाला, प्रॉपर फ़ोन ऑन हो गया, बिल्कुल सही टकाटक चल रहा है। अगर आपके फ़ोन में भी ऐसी कोई दिक्कत तो आएँ, शॉप पे विज़िट करें या फ़ोन को कोरियर कर दें या हमसे कॉन्टैक्ट कर लें।